हैं। मैं ग्राम नर्मदापुर का हूँ। मेरा छोटा बेटा पुजारी प्रसाद को धर्म परिवर्तन के लिए ले गए, तब से उसका तबीयत गड़बड़ा गया है और हाफ माइंड का आज उसका हाथ पांव कांप रहा है, अकड़ रहा है, बोली चाली नहीं बोल रहा है, खाना पीना छोड़ दिया है। हम लोग इसके बारे में बहुत दुखित हैं और चारों तरफ से उपाय कर रहे हैं कि कहाँ जाएं। बच्चे को क्या हुआ? बच्चे को वो चर्च में ले गए, उसके हाथ में लिखवा दिए हैं धन्यवाद यीशु। उसी के कारण से वो आज हाफ माइंड बन के घूम रहा है। तबीयत सही था। हाँ, 12वीं तक लड़का पढ़ा है, एकदम स्वस्थ था। जब से उसको चर्च में ले गए तब से उसका तबीयत गड़बड़ा गया है। छेमरीमा गांव में ले गए थे। हाँ, शिव प्रसाद और मनीष यही लोग उसको बहला फुसला के उसको ले गए कि तुमको टीबी हो गया था, तेरे को हम लोग दवा से इलाज करा देंगे, तुम ठीक हो जाओगे, ऐसे करके बहला फुसला किया। उसको खाना भी खिलाए पिलाए और खाना में का खिला दिए कि उसको नाशा टाइप का हो गया और वो आज अपना याददाश्त सब माने कि अपना याददाश्त सब खो बैठा है। सही ढंग से नहीं बोल पा रहा है, स्पष्ट नहीं सुन रहा है, ना बोल नहीं रहा। धर्म परिवर्तन करने में 6 महीने। अच्छा। तबीयत भी 6 महीना से खराब हो गया है। अभी ज़्यादा गंभीर हालत 1 महीना हुआ है। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।